जैसे ही मौसम चेंज होता है बच्चों को इतनी जल्दी खांसी जुकाम हो जाता है। मेरे बेटे को भी जुकाम हो गया है तो सोचा कुछ दवाई देने से पहले क्यों ना घर पे ही कुछ ऐसा ट्राई किया जाए जिससे उसे थोड़ा बहुत आराम मिले। हाँ, इससे आराम ना मिले तो हमें दवाई नहीं देनी चाहिए बच्चों को। पर मेरा बेटा मोस्टली इन्हीं सब चीज़ों से ठीक हो जाता है तो मैं दवाइयाँ अवॉइड ही करती हूँ उसके लिए। फिर एक तवे पे लौंग और पीपली को अच्छे से भून लिया, फिर गैस की फ्लेम बंद कर दी, फिर इसमें जायफल का पाउडर ऐड करके इसको भी अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा बस भूनना है, ज़्यादा नहीं, वरना ये जल भी जाएगा। अब जब ठंडा हो गया है तो इसको ग्राइंड कर लेंगे। अगर पाउडर ज़्यादा है तो मिक्सर में भी कर सकते हैं, अपना हाथ से इजीली हो जाता है। अब इस पाउडर को किसी भी कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी मैं अपने बेटे को देती हूँ तो 1 चम्मच शहद में 2 चुटकी पाउडर मिला के उसको दे देती हूँ। अगर आपका बच्चा 1 साल से छोटा है तो इसे अवॉइड करें।